फैक्ट नंबर 1, कुत्ते आमतौर पर एक 2 से 3 साल के बच्चे जितने समझदार होते हैं। फैक्ट नंबर 2, एक गुफा से निकलते समय चमगादड़ हमेशा बाएं की तरफ ही मुड़ते हैं। फैक्ट नंबर 3, एक डॉल्फिन मछली 7 से 8 मिनट तक अपनी सांस को रोक सकती है। फैक्ट नंबर 4, क्या आप जानते हैं ऊँट एकमात्र ऐसा जानवर है जो इंसानों की तरह थूक सकता है। फैक्ट नंबर 5, शार्क के कॉर्निया को इंसान की आंख लगाने के लिए उपयोग किया जाता है। फैक्ट नंबर 6, एक भेड़िया इतना खतरनाक हो सकता है कि वह एक रात में 100 भेड़ बकरियों को मार सकता है। फैक्ट नंबर 7, एक टैरेंटुला मकड़ी 2 साल से भी ज्यादा समय तक बिना खाए पिए जीवित रह सकती है। फैक्ट नंबर 8, क्या आप जानते हैं कि एक मुर्गी साल में लगभग 260 अंडे दे देती है। फैक्ट नंबर 9, एक हाथी दिन में करीबन 200 लीटर पानी पी लेता है। फैक्ट नंबर 10, टिरिटॉर्पिस डोर्नी नाम की जेलीफिश धरती की एकमात्र ऐसी प्रजाति है जो कभी नहीं मरती।